लकड़ी उद्योग ने हाथियों की जिंदगी पर गहरा असर डाला। उन्हें जबरन मेहनत करवाने के लिए पकड़ा गया, जिससे उनके स्वास्थ्य और मानसिक स्थिति पर बुरा प्रभाव पड़ा। उनके प्राकृतिक आवास भी नष्ट हो गए। लेकिन वनतारा ने आशा की किरण जगाई। वनतारा हाथियों को बचाकर उन्हें इलाज, देखभाल और एक सुरक्षित जीवन देता है। यहाँ उन्हें प्यार, आजादी और सम्मान मिलता है। वनतारा सिर्फ एक अभयारण्य नहीं, बल्कि एक मिशन है जो इन विशाल जीवों की रक्षा, पुनर्वास और सम्मान के लिए समर्पित है।